अगर आपके पास ऑनर 400 सीरीज़ का कोई सा भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप कैमरा शटर साउंड को टर्न ऑफ कैसे कर सकते हैं। इसके लिए आपको कैमरा ओपन करना है। कोई भी फ़ोटो आप क्लिक कर रहे हैं तो इस टाइप से आपने वॉइस देखी होगी यहाँ पे, इस टाइप से। तो अगर आप अपनी फ़ोटो ले रहे हैं तो आप इसे ऑफ़ कर सकते हैं, अगर आप किसी और की फ़ोटो ले रहे हैं तो ऑन रहने देंगे, क्योंकि अगर आप किसी मॉडल का शूट करते हैं या फिर किसी अदर पर्सन का शूट करते हैं, तो उनको पता रहता है कि ये फ़ोटो क्लिक हो गई। जैसे कि आप फ़ोटो क्लिक कर रहे हैं, तो उनको पता चल जाएगा कि अच्छा फ़ोटो क्लिक हो गई, अब हमें दूसरा पोज़ करना है। और अगर आप मिरर सेल्फ़ी ले रहे हैं, अपनी नॉर्मल सेल्फ़ी ले रहे हैं या फिर फ़ोटो क्लिक कर रहे हैं, तो आप इसको ऑफ़ कर देंगे, क्योंकि पर्सनल यूज़ के लिए ये थोड़ा-सा इरिटेटिंग हो जाता है। अगर आप अदर पर्सन की कर रहे हैं तो वेल एंड गुड रहता है। तो शटर साउंड ऑफ़ करने के लिए आपको यहाँ पे सेटिंग्स में म्यूट का ऑप्शन मिलता है। म्यूट को इनेबल कर देंगे तो यहाँ से आपका कैमरा साउंड इस टाइप से टर्न ऑफ हो जाएगा। अब आप साइलेंटली कितने भी फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।